दुनिया भर में आपको स्टील, कंक्रीट और लोहे के बने ब्रिजेस मिल जाएंगे। कई जगहों पर तो आपको लकड़ी के बने ब्रिजेस भी मिल जाएंगे, लेकिन मेघालय के बारे में खास बात यह है कि वहां पर जो ब्रिजेस हैं वो लिविंग रूट से बने हैं, यानी जिंदा पेड़ों की जड़ों से बने ब्रिजेस। पेड़ों की जड़ें इतनी मजबूती से एक दूसरे में टैंगल हो चुकी हैं कि 50 से ज्यादा लोग भी इस ब्रिज पर एक बारी में खड़े हो सकते हैं। ऐसे कई सारे ब्रिजेस हैं मेघालय में, कुछ नदियों के ऊपर, कुछ वैलीज के ऊपर, कुछ तो डबल डेकर ब्रिजेस भी हैं। और खास बात यह है कि ये सस्टेनेबल है। मेघालय स्टेट में बहुत ज्यादा बारिश होती है, दुनिया की वन ऑफ द वेटेस्ट प्लेसेस। इतनी ज्यादा बारिश की वजह से लोहे के बने ब्रिजेस रस्ट करने लग जाएंगे, लकड़ी गलने लग जाएगी, लेकिन ये लिविंग रूट ब्रिजेस बहुत ही बढ़िया तरीके से चलते रहेंगे। इन ब्रिजेस को बनाने का क्रेडिट जाता है खासी ट्राइब के पास। वो बैम्बू की लकड़ियों का इस्तेमाल करते हैं इन ब्रिजेस को बनाने के लिए और बड़े केयरफुली पेड़ों की जड़ों को उस पर आने देते हैं और धीरे धीरे ये जड़ें मजबूत बन जाती हैं कई सालों बाद उस बैम्बू के ऊपर लिपट कर। ये लिविंग रूट ब्रिजेस सही मायनों में कल्चरल जेम है और क्लाइमेट चेंज से फाइट करने